अब हर कुछ महीने बाद एक नई खबर आती है, बच्चों की जान चली गई बस एक कप सिरप पीने के बाद, जो सिरप नहीं, पॉइजन था। एक बार फिर मध्य प्रदेश में 20 से ज्यादा मासूम अपनी जान गंवा चुके हैं। जरा सोचो, एक माँ अपने बच्चे को इस बिगड़ते मौसम में थोड़ा सिरप पिलाकर सुला देती है ताकि उसके बच्चे की खांसी ठीक हो जाए, मगर कुछ देर बाद वो क्या देखती है कि उसका बच्चा ना रो रहा है, ना हिल रहा है, ना सांस ले रहा है। क्या हो रहा है हमारे देश में? इट्स नॉट द फर्स्ट टाइम। 2019, 2022 और अब 2025, हर बार वही कहानी, टॉक्सिक सिरप, डीईजी कंटेमिनेशन, बच्चों की डेथ। पर कोई अकाउंटेबिलिटी है क्या? कंपनियों के नाम आते हैं, थोड़ा हल्ला होता है मीडिया में, इन्वेस्टिगेशन होती है और फिर सब चुप। और सरकार बस एक स्टेटमेंट देती है, प्रोब इज अंडर वे। बस इतना? बच्चों की जान की वैल्यू सिर्फ एक प्रेस रिलीज है क्या? हम दुनिया को मेडिसिन सप्लाई करते हैं, 40% यूएस के जेनेरिक्स हमारे हैं, पर अपने ही बच्चों को सेफ सिरप नहीं दे पा रहे। ऐसे कैसे चलेगा? एक माँ, एक पिता, उनके लिए तो पूरी दुनिया खत्म कर दी एक सिरप ने। वो कहां जाए? किससे अपने बच्चे की जिंदगी मांगे? क्या कोई उनका बच्चा वापस लाकर देगा? सिस्टम कब जागेगा? कब इस देश को अपनी हर एक जान की वैल्यू महसूस होगी? गवर्नमेंट, रेगुलेटर्स, फार्मा कंपनीज, सबको मिलकर जवाब देना होगा। ये मेड इन इंडिया पॉइजन का टैग अब और नहीं चलेगा। लाइफ ऑफ अ चाइल्ड इज नॉट अ कोलैटरल डैमेज। बच्चों की जान के साथ बिजनेस नहीं चलेगा।